वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल शामिर ब्लॉग। तो गाइस आज हम एक ऐसे बंदे के बारे में बात कर रहे हैं, पर एक मिनट एक गाना सुनाना है। चिकन लेग पीस, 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 चिकन लेग पीस। तो गाइस ये गाना तो सुन लिया होगा आपने। तो गाइस आज हम एक ऐसे बंदे के बारे में बात कर रहे हैं जो कहता है कि वो पाकिस्तानी ने दिल बदल दिए, जज्बात बदल दिए, वक्त बदल दिए। जी हाँ, जैसा आप समझ रहे हैं वही बंदा है। दिल बदल दिए, वक्त बदल दिए, जज्बात बदल दिए। तो गाइस आज हम आपको उसका सुनाते हैं पूरा। एक मिनट। हमारे पाकिस्तानियों का नाम खराब कर दिया उसने। इंडिया में वीडियो ऐसे वायरल हुई है, कहता है ये अपने पाकिस्तान के लिए होता है, पाकिस्तान के लिए होता है। इन लोगों की वजह से आज तक पाकिस्तान और इंडिया की लड़ाई चलती रही है, कभी भी कोई दोस्त नहीं बन सकता। तो गाइस 1 2 3 कसम वाली बात मैं आपको बताऊं, मुझे पता चला कल रात ये लोग बर्गर खाते रहे। कल रात ये लोग तो भाई अपने पैसों को खा रहे हैं, तेरे को क्या काम है? अपने काम से काम रख। पिज़्ज़े खाते रहे। इन्होंने क्रिकेट सुनाओ तो दंगल लड़वाओ, इनसे को दंगल लड़े। पहले तू लड़, फिर पाकिस्तान वाले लड़ेंगे। पहले तू लड़ के दिखा दे। कोई फिटनेस कोई कुछ नहीं। यहाँ पे हम लोग इनसे इतनी उम्मीदें बना के बैठे हैं, इन्होंने बर्गर खाओ, इन्होंने लेके जाओ और अच्छे पराठे खाओ। कोई रो नहीं रहा, फालतू में ये बंदा इतना ड्रामा कर रहा है। पूरे वर्ल्ड में इसकी वीडियो वायरल हुई। अबे साले भाई तू ड्रामे छोड़ और अपना काम से काम रख। अबे साले ड्रामे छोड़ और अपने काम से काम रख। कढ़ाइयाँ खवाओ, इन्होंने टेढ़े बड़े खाओ। ये क्या हो रहा है इधर? तो भाई टेढ़े बड़े कर रहे हैं तो पैसा कमा के कर रहे हैं। तेरे पापा का क्या जा रहे हैं? मेरे को तू बता, तेरे पापा का क्या जा रहा है? तेरे पापा के पैसे ले रहे हैं वो लोग? नहीं ना, अपने पैसे ले रहे हैं, अपना खा रहे हैं। इसका क्या जा रहा है? अभी मैं इसके बारे में बोलूँ, हमारे पाकिस्तान को बोल दिया इसने, ये बोल दिया इसने, वो बोल दिया इसने, ये बोल दिया इसने, वो बोल दिया। सॉरी गाइस, में ज़्यादा ही हो गया। तो अब मैं रहूँ क्या? इसने ये बोल दिया मेरे पाकिस्तानियों को। आगे देखते हैं अभी और है, रुकिए। हम इतना टाइम पैसा सब कुछ लगा के आते हैं, कोई फिटनेस का ख्याल नहीं यार। भाई जज्बा सिंसियरिटी ए जज्बा जानू तो हिम्मत ना और जस्तजू जो अरे वो छुए आसमान। तो आपको पता होता मैंने कितना खाना है, कितनी कैलोरीज अंदर लेके जानी, कितनी मैंने ट्रेनिंग करनी है। आप रात को तो भाई ट्रेनिंग भी वो नहीं करते पाकिस्तान वाले। तूने ट्रेनिंग देखी है जो तू उनको कह रहा है? साले अपने काम से काम रख। ये बंदा अजीब है। मैं शर्त लगा के कह रहा हूँ, ये हमारे पाकिस्तान को डुबवाएगा। शर्त लगा लीजिए। पूरे इंडिया में इसकी वीडियो वायरल हुई है। को आइसक्रीम दे दफ्तर जॉब लगा के दो। शीरशाह गुलाब जामुन देखिए करते हैं मोहब्बत, इनसे सपोर्ट करेंगे, लेकिन मोहब्बत तो सपोर्ट करते हो तो अपने घर वालों को ऐसा ड्रामा सुनाओ। ये क्या कर रहे हो भाई? सोशल मीडिया पे मीडिया वायरल कर दी कि पाकिस्तान ऐसे, पाकिस्तान ऐसे। अब कहते हैं मोहब्बत भी करते हैं। वाह यार, मैं भी मोहब्बत करता हूँ पाकिस्तान से। मैंने तो पूरे सोशल मीडिया पे, यूट्यूब पे नहीं कहा कि भाई मेरा ये हो गया, मेरा वो हो गया, मेरा ये हो गया। ये जो है ना बंदा, ये कसम से होती है। सर मोहब्बत दो जगह से चलती है, ऐसे मोहब्बत नहीं चलती। 119 तक एक तो गाइस फाइनली हमारी लाइट जाने का एक्चुअली में टाइम हो चुका है। तो आज मैं आपको जाते वक्त एक आखिरी गाना सुनाना चाहता हूँ, जिस पे मैं खड़ा होकर डांस करूँगा। ओ सॉरी, लगाना भूल गया। चिकन लेग पीस, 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 मसाला राइस। तो बाय गाइस, जाते वक्त मेरे यूट्यूब चैनल शामिर
शामिल शोडाउन को लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए और मेरे इंस्टाग्राम अकाउंट को फॉलो करिए। तो अल्लाह हाफिज़।